लिए वेलकम बैक टू अ ब्रांड न्यू वीडियो। कल हम गए थे बाहर, कुछ मार्केटिंग किए, पौधा लिए, वो वीडियो में रिकॉर्ड नहीं किया, पर जो बाहर गए थे कल, जो मीवी हम दिखाए थे पिछला वीडियो में, उसी दिन हम शाम को बाहर गए, कुछ टी शर्ट्स खरीदे अपने भाई के लिए। मेरे भाई का बर्थडे 1 तारीख को था, जा चुका होगा जब तक ये वीडियो आया होगा। तो कुछ टी शर्ट्स खरीदे भाई के लिए और कुछ 3 पौधे खरीदे जो कि हमको सुंदर लगा, तब खरीद लिए। 100 में 3 दिया, आई थिंक दैट वाज वर्थ इट, तो हम ले लिए। तो अब हमारे छत पे 2-3 गमला चूज करेंगे और फिर उसमें लगा देंगे। चलो काम करते हैं, पहले पौधा दिखा दे। ये है पहला पौधा, अभी सबका गूगल लेंस से नाम खोज के बताते हैं, या तो नीचे डिस्प्ले कर रहे हैं यहाँ पे। ये है दूसरा पौधा जो कि छोटा छोटा के ढेर सारा फूल में बदलेगा, जो कि ये है। और ये है तीसरा पौधा जो कि येलो कलर में मस्त लग रहा था, इसलिए हम ले लिए।